आम मदरबोर्ड ट्रबल सुट करवा यहाँ हूँ 81 मदरबोर्ड GB गोटा प्रोब्लेम अच्छी मदरबोर्ड चेंज केमती शिखा हाउ टू चेंज मदरबोर्ड। फास्ट आम मदरबोर्ड यार कैबिनेट खोलला जिते सब कनेक्शन अच्छी इनपुट आउटपुट कनेक्शन अच्छी सब डिस्कनेक्ट कर। नंबर 1 है पावर SMPS ये लगी डिस्कनेक्ट करदे। सेकेंड है फ्रंट पैनल USB पोर्ट देन ऑडियो पोर्ट देन फ्रंट पैनल स्विच हार्ड डिस्क LED पावर LED all things। चिचिस फैन CPU फैन सब खोलीदबा मदरबोर्ड रो स्क्रू जो दिखाई खोलिया मदरबोर्ड स्क्रू खोलदेले देखिए खोलिया पड़ो जो स्क्रू लगी मदरबोर्ड रिप्लेस मदरबोर्ड पूरा बाहर कर यहाँ हूँ पुराना मदरबोर्ड बेजेल यहाँ बेजेल कहुए पुराना मदरबोर्ड नुआ मदरबोर्ड तार कलर सहित आस नुआ मदरबोर्ड फास्ट कौन करवा खराब मदरबोर्ड फैन टाकू आम खोलिया कर्नर टू कर्नर यहाँ हल्का खोलिया तापर यहाँ हल्का खोलिया तापर यहाँ हल्का खोलिया तापर यहाँ हल्का खोलिया लूज होगा पर आम खोल फैन पूरा काटिद रैम टा थ्रू मदरबोर्ड खोलदबा रैम टा खोलदेले से लगे प्रोसेसर आस प्रोसेसर टा कौन करिया फास्ट टे धूली झाड़ीदबा गोटे लॉक अच्छी प्रोसेसर 81 मदरबोर्ड फास्ट एमती कला लॉकटा खोलला एमती भिड़देला लॉकटा खोलीगला प्रोसेसरटा धरवा केमी प्रोसेसर अच्छी एपटू एम धरा हल्कार प्रोसेसरटा उठादेला प्रोसेसर ये प्रोसेसर इंटेल प्रोसेसर ये मार्किंग कर गोटे बेस प्रोसेसर बसाया अच्छी ये गोटे एपटा एपटे देख गोटे मार्किंग टाइप कर प्रोसेसरटा लगे गोटे सेफ्टी प्रोसेसर काढ़ीद प्लास्टिक कवरटा लॉकटा खोल प्रोसेसरटा केमती पकेगा जो कही ये जो दुईटा जिनस अच्छी साइड रे ये तुमको से फाइंड आउट करा पड़ो कौ पटे अच्छी ये अच्छी ये अच्छी यहाँ एपटे अच्छी तो प्रोसेसरटा एमती बुले धरवा धरिक पकड़
पूरा ध्यान से पकाइବାକୁ पड़ो ना तो पिन सब बेंड हो ये पिन गुड़ा बेंड हो खराब हो एमती नहीं कि पकेर अच्छे एमती हलचल कले खराब हो पकईदेल तापर लकटा एमती देदेल तापर कूलिंग पेस्ट प्रोसेसर ऊपर टिके दबा कूलिंग पेस्ट प्रोसेसर ऊपर टिके दबा नहीं अल्प दबा अच्छी बेसी दबानी अल्प टिके दबा कूलिंग पेस्ट लगेदेले पुणा फैन दबा सफा करदे फास्ट सफा करदे ब्रश रे सफा करदे हाँ फैन में डस्ट अच्छे फैन टाक सफा कर देगा वैक्यूम क्लीनर को सफा कर ब्रश भी सफा कर ब्रश अच्छे ब्रश फैन सफा है कूलिंग पेस्ट आम दे देचे पुराना मदरबोर्ड रु फैन बेस गोटे अच्छी फैन गोटे बेस फैन टा टाइट हम स्क्रू रे रिमूव कर धीरे से कराया पड़ो ना भांगी जीव चारिपट टिके उठेगा हल्का उठा अठार पेस्ट होना मदरबोर्ड आम खोलदे नुआ मदरबोर्ड फिटिंग करवा जमी अच्छी जमी खोले सेमती ये लगेद फिटिंग हो फिटिंग हो फैन टाक आम पेस्ट लगे देचे फैन टाक आने केमती लगे फैन एमती लगे जमी सीपीयू कनेक्टरटा सीपीयू फैन मदरबोर्ड गोटे तार लगे कनेक्टरटा कमी तारटा ये पाइब पाख जमी कनेक्ट करदे टाइट करदे फैन कणर गोटे कण को फास्ट टाइट करवा गोटे कर्नर गोटे कर्नर को हल्का टाइट करदे जल्दी खोलते सेमती टाइट करदे सबुड़ा टाइट मारद पूरा टाइट करा पड़ो फैन पूरा टाइट हो गला फैन कनेक्शन दिगला आम ए करदे कैबिनेट टाक सफा हो बेजेल टाक आम लगे नुआ मदरबोर्ड एपटे ऑडियो पिन रहा एपटे कीबोर्ड माउस
मदरबोर्ड कौन देखिए बेजल ये बेजलटा को ये पुश करवा लगिगला बेजल लगिला सब कनेक्टेड अच्छी कनेक्शन मदरबोर्ड सब जगह अच्छी बाहर साइज कर मदरबोर्डटा कहीं एमती बसला बेजल लगिला ये देख ऑडियो पिन रहा ऑडियो पिन यूएसबी लैन पोर्ट यूएसबी 3 विजे केबल माउस कीबोर्ड ठीक अच्छे लगिला पर आम स्क्रू गोटे टाइट करदे स्क्रू खोला होता मदरबोर्ड टाइट करदे एमती टाइट करवा नट देदेवा चारिटा नट दे चार्टा नट टाइट करदे स्क्रूडा सब टाइट कर दो फिटिंग करदे फिटिंग गलापर एसएमडीसी कनेक्शन दब एसएमडीसी कनेक्शन देला ये गोटे एसएमडीसी यहाँ गोटे अच्छी ये देख पोर्टा अच्छी तादेह कनेक्शन लक टाइप अच्छे लकटा देखिए देवा पड़े लकटा को लगेदेले तापर एटा हूँ हार्ड डिस्क सार्टा कनेक्शन सार्टा लगेदेले सार्टा कनेक्शन लगेदेले यूएसबी कनेक्शन यूएस फ्रंट यूएसबी ये देखो पिन अच्छी पिन गुड़ा देखिए लगे पड़े गोटे पटे 5टा गोटे पटे 4टा गोटे गोटे फांका अच्छे से अनुसार पिन गोटे फांका थी पिन लगेदेले फर्स्ट टाइम गोटे लगेदेव सेकेंड गोटे लगेदेव दुईटा दीजिए दुईटा लगेदेव आज ऑडियो पिन मझे गोटे पिन ना सेमती ऑडियो पिन गोटे ना लगेदेव ऑडियो पिन कनेक्शन होगले जिस फैन देदेव सिस्टम फैन फ्रंट पैनल हार्ड डिस्क एलईडी पावर एलईडी पावर स्विच नवा गोटे वीडियो
फास्ट पावर स्विच देखिए पड़े गोटे 4टा पिन अच्छी गोटे 5टा पिन अच्छी पावर स्विच पर पावर एलईडी से लाइन ठीक तार पछ गोटे लाइन हार्ड डिस्क एलईडी पावर स्विच पावर एलईडी हार्ड डिस्क एलईडी कंप्लीट होगा कनेक्शन मदरबोर्ड प्लेसमेंट होगा कैबिनेट देदेबा ऑन करके कनेक्शन सब देदेले होगला पावर कनेक्शन देदेव सिस्टम ऑन करदे ऑन कर मदरबोर्ड रिप्लेस होगला सिस्टम ओके ठीक अच्छे मदरबोर्ड रिप्लेसमेंट शिखीगले केमती मदरबोर्ड रिप्लेस हुए रनिंग मदरबोर्ड प्रॉब्लम कंप्लीट कनेक्शन सब आम देदेले पावर कनेक्शन साटा कनेक्शन यूएसबी ऑडियो फ्रंट पैनल फैन कनेक्शन देदेले ओके ओके थैंक यू।